आगामी किसी दिन लंच होगा टाटार दुईट नुआ गाड़ी। तो प्रथम गाड़ी जो है टाटा कर्व जहाँकि आईसी क्या तार इलेक्ट्रिक जो इवी वेरिएंट से जो लंच होता है या भी अनवेल कराई दिन कि जो लंच होता पोस्टपोन कराई सेप्टेम्बर 2 की। तो टाटा कर्व विषय कहले आईसी जो वेरिएंट अच्छी इसलिए आप पाखापाखि नेक्सन भाई फेसलिफ्ट आपको देखा मिले और हेडलैम्प और जो बम्फर भी रही तार बड़ बम्फर एलईडी डीआरएल ये सब आपको मिल जाए गाड़ी। तो ये गाड़ी जो मेन कथा हो जो या कहुए कूपे स्टाइल गाड़ी। तो जो स्पॉइलर जो आपको मिले आपको सी पिलर स्पॉइलर द्वारा या आसूस बोली या कहुए कूपे स्टाइल या कर्व भाया देखा सेमती एथेर आपको मिल जाए जो बैक भी आप लाइट जो एलईडी लाइट मिल जाए बहुत बड़ा लंबा और रन कर जमती एथेर आप बहुत सारा एडवांस फीचर मिलूँ जमीक 360 डिग्री कैमेरा लेवल 2 ADAS पैनोरामिक सनरूफ आउ पावर ड्राइव सीट डुअल डिजिटल स्क्रीन सेटअप मिलूँ आपको ए पुणी आप स्पेक्स कथा कहला इंजन स्पेक मेकानिकल। तो एथेर आपको मिलूँ 1.2 लिटर GDI टर्बो पेट्रोल इंजन जहाँकि जेनेट कर 123 bhp पावर आउ 225 Nm टर्क जहाँकि 6 स्पीड मानुअल ट्रांसमिशन आउ 7 स्पीड DCT आपको मिल जाए। सेमती डीजेल वेरिएंट आपको मिले 1.5 लिटर इंजिन जहाँकि 115 bhp पावर आउ 260 Nm टर्क प्रोड्यूस कर 6 स्पीड मानुअल आउ ऑटोमेटिक ट्रांसफॉर्मेशन। तो ये था प्रथम गाड़ी टाटा कर्व आईसी मॉडल। तो द्वितीय हूँ टाटा नेक्सन सीएनजी देखा आगुरी लंच होता कि सीएनजी प्रथम 1.2 लिटर टर्बो इंजिन पेट्रोल इंजिन आसूया सीएनजी गाड़ी इंडिया। तो आईसीएनजी भी या कहुचे। तो ये भी सेमती अक्टोबर सेप्टेम्बर 2 रे ही लंच होगा जाऊँगी। तो भारत मोबिलिटी एक्सपो भी या शोकेस कराई 2024 डिस्प्ले कराई या बाकी टोटाल ऑलमोस्ट रेडी हो सारा प्रोडक्ट आम बिक्री होगा टाटार नेक्सन सीएनजी वेरिएंट। एथर आपको मिले जो स्पेक्स कथा कहले टाटा नेक्सन आईसीएनजी आपको मिल जाए 1.2 लिटर टर्बो चार्ज इंजिन जहाँकि 118 bhp पावर आउ 175 Nm टर्क जेनेट कर पेट्रोल इंजिन रे। और एथर आप सब जिन फुल्ली लोडेड फीचर आपको मिल जाए जमीक नेक्सन तो बहुत सब पॉपुलर गाड़ी इंडिया टाटार कथा कहले बहुत सेल हो नेक्सन गाड़ी। तो ये दुईटा गाड़ी थी आगू लंच हो भारत में। तो जो कौन सब प्राइस आसूँ आपको निश्चय अपडेट चैनल में मिल जाए और इंस्टाग्राम में कोई अपडेट मिल जाए तो ये भी फॉलो करा जमार भूलु ना स्मार्ट बढ़िया।